हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे। फ्रेंड्स, आज हमारे पास आया है जियो का ओल्ड मॉडल, जिसका मॉडल नंबर है F19M F90M। इसमें प्रॉब्लम ये है कि इसका चार्जिंग जैक ख़राब हो चुका है और इसके प्रिंट सब उखड़ चुके हैं। तो आज हम इसका सलूशन करेंगे। दोस्तों, बने रहिए वीडियो पे। अगर आप सब हमारे चैनल पर न्यू है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। हम आपके लिए ऐसी वीडियो लाते रहेंगे। ठीक है दोस्तों। यहाँ से हम इसको अच्छे से सोल्डरिंग कर देंगे ताकि ये दोबारा ना उभर सके। दोस्तों, ये जो प्रिंट है ये लगाना हमारे लिए ज़रूरी है, वरना चार्जिंग की समस्या आ सकती है। ये अगर हम ये प्रिंट नहीं लगाएंगे तो हमारा फ़ोन चार्जिंग शो करेगा बट स्टोर नहीं करेगा, या फिर सिर्फ ऑफ में ही चार्जिंग दिखाएगा, ऑन में चार्जिंग नहीं शो करेगा। दोस्तों, हमारा जैक अच्छे से लग चुका है, सभी प्रिंट कनेक्ट हो चुके हैं। अब करते हैं इसे चेक। ये देखिए दोस्तों, अभी हमने इसमें बैटरी नहीं लगाई है, तो आपको पता ही है बैटरी जब तक नहीं लगाएंगे तो हमारा फ़ोन रिस्टार्ट ठीक करेगा।
देखिए दोस्तों प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। हम आपके लिए नई वीडियो लाते रहेंगे। तब